मेरे सामने जो इस टाइम बाइक है, दिस इज़ नॉट अ नॉर्मल बाइक, दिस इज़ अ कावासाकी ZX-10 डबल आर। आपने कावासाकी ZX-10 आर का साउंड तो सुना होगा, मगर दिस बाइक इज़ रेस रेडी। ये बाइक ट्यून टू परफेक्शन है। इस टाइम इस बाइक के ऊपर ऑस्टिन रेसिंग फुल सिस्टम लगा हुआ है। मैं आपको गारंटी देता हूँ, आपने अपनी लाइफ में H2R के बाद किसी इनलाइन फोर के ऊपर इतना लाउड साउंड नहीं सुना होगा। आप ये साउंड साउंड सुने और नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको साउंड कैसा लगा। दिस इज वन ऑफ द मोस्ट ब्रूटल साउंड जो मैंने आज तक किसी इनलाइन फोर बाइक के ऊपर सुना है।